एक बिल्ली थी जो रोज स्कूल जाती थी, लेकिन वह बहुत गरीब थी। उसके कपड़े पुराने और फटे हुए थे। स्कूल की दो अमीर बिल्लियां उसका मजाक उड़ाती थीं। कभी उसके कपड़ों पर हंसती, तो कभी उसे गंदा कहती। यह सुनकर वह बिल्ली बहुत दुखी हो जाती और एक दिन अकेले में रोने लगती है। लेकिन वह हार नहीं मानती। वह एक फैक्ट्री में जाकर काम मांगती है। फैक्ट्री मालिक को उसकी मेहनत और ईमानदारी पसंद आती है और उसे काम मिल जाता है। वह रोज स्कूल के बाद काम करती है और पैसे बचाती है। कुछ ही समय में वह अच्छे कपड़े खरीद लेती है और नए आत्मविश्वास के साथ स्कूल जाती है। जब वे दोनों अमीर बिल्लियां उसे अच्छे कपड़ों में देखती हैं, तो शर्मिंदा हो जाती हैं। अब वे उसका मजाक नहीं उड़ाती, बल्कि चुपचाप खड़ी रह जाती हैं।